हल्कू बेटा, जरा नमकीन का डब्बा उठा देना। और हाँ, ये सब अवेंजर्स वाले एक्शन यहाँ घर में मत करना। मम्मी, कितना बोरिंग सीरियल है। हल्क को एक्शन चाहिए। हल्क को थॉर की मूवी देखनी है। चुप कर। ये मेरे ससुराल की कहानी है, बड़े ध्यान से देखो। और थॉर की मूवी देखनी है तो जा अपने गांव में जाके देख, यहाँ मेरा रिमोट मत छेड़। हल्क को रिमोट चाहिए। हल्क चैनल बदलेगा। अरे छोड़, तूने अभी तक दही जमाया नहीं और अब रिमोट भी तोड़ने आ गया।